हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा हाउ आई ईट बॉइल्ड पोटैटो। उसके लिए सबसे पहले हम इसको बॉइल्ड पोटैटो को छोटे छोटे कर लेंगे नाइफ से। और अब हम इसमें डालेंगे सॉल्ट टू टेस्ट, नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर। और अब इसमें डालेंगे गरम मसाला 1 टीस्पून। और अब हम इसमें डालेंगे चॉप कोरिएंडर। ये हमारा बॉइल्ड पोटैटो खाने के लिए तैयार हो चुका है। अब मैं इसको खाऊंगा। अब देख सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। थैंक यू सो मच।